तो साथियों, मैं डॉक्टर अम्मार अहमद आप सभी का मेरे YouTube चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा ड्राई कफ यानी सूखी खांसी की दो ऐसी मेडिसिन और जिसके रेगुलर यूज से आप अपनी ड्राई खांसी यानी सूखी खांसी को बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। खांसी रात में बहुत ज़्यादा आती है, आप सो नहीं पाते हैं, तो आप बिल्कुल ना घबराएं। नंबर फर्स्ट और इम्पॉर्टेंट मेडिसिन है बेलाडोना 30 और बेलाडोना 30 के साथ में आपको मिक्स करनी है हायोसाइमस 30। अगर खांसी रात में बहुत ज़्यादा आती है और आप सो नहीं पाते हैं तो ये दोनों मेडिसिन्स आपको यूज़ करनी है 1 चम्मच पानी में डाल करके 5-5 बूंद सुबह दोपहर शाम, और आप अपनी ड्राई खांसी को, ड्राई कफ को टाटा बाय बाय कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई